أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصل يا ربي على محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وعجل لوليك الفرج يا كريم واجعل فرجنا بفرجه يا أرحم الراحمين توكلت على الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وَتَمِّمْ بِالْخَيْرِ آمِينَ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ عزیزان آج میں چاہتا ہوں کہ ہماری بحث جو بڑی دیر سے چل رہی ہے ونڈرز کے بارے میں اسے آپ تمام کر لیں تاکہ جب دوبارہ ملیں تو نئی بحث اس وجود الہی کے بارے میں شروع کریں ایک فلسفی نقطہ نظر سے فلسفی کو نظر میں رکھتے ہوئے اور وہ مختصر ہوگی اس کے بعد اصلی عقائد کی بحث میں چلیں گے تو لیکن میرے لیے مشکل ہو رہا ہے کہ جو باقی بچا اس میں کن کن چیزوں کا ذکر کروں یوں تو بے شمار ونڈرز ہیں بے شمار لیکن پھر بھی ان میں سے خاص خاص جو ہیں وہ بھی اتنے زیادہ ہیں کہ آج سب کے سب میں کور نہیں کر پاؤں گا ابتدا میں ایک دلچسپ سی بات اگرچہ وہ ونڈر ہے بھی نہیں اور ونڈر ہے بھی اور وہ یہ ہے کہ سب سے زیادہ زندگی کس نے پائی ہے ریکارڈڈ ایک ہوتا ہے ریکارڈڈ ہے نہیں ایک ہوتا ہے ریکارڈڈ ہے جیسے ہمارے یہاں عام طور پر کہا جاتا ہے کہ سب سے زیادہ زندگی حضرت نوح علیہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کی ہے 2500 سال کی اور اسی طرح دوسرے نمبر پر حضرت آدم علیہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام آتے ہیں اس طرح سے آتے رہتے ہیں لیکن جو ریکارڈڈ ہے ریکارڈڈ یعنی جن کا ریکارڈ موجود ہے اور ظاہر سی بات ہے وہ ریکارڈڈ جو ہے وہ مادیت پرست تو حضرت نوح اور حضرت آدم کی عمر جو ہے اس پر متفق نہیں ہوں گے اور اتنی لمبی عمر کرنا یقیناً ایک عجوبہ ہے لیکن جو ریکارڈڈ ہیں دیکھا جائے تو وہ بھی کم عجوبہ نہیں جو ریکارڈڈ ہے سب سے زیادہ وہ ہے 256 سال 256 سال ریکارڈڈ اور دوسرا شخص ہے 122 سال اور 164 دن یعنی 122 سال اور تیسرا شخص جو ہے وہ زندہ ہے وہ تیسری جو عورت ہے وہ زندہ ہے 20 اکتوبر میں آج کا مجھے نہیں معلوم اور وہ ہے 118 سال اور ورنہ جو گزر چکی ہے تیسری اس کی عمر ہے 116 سال 54 دن پہلا جو ہے وہ چین کا ہے لی چنگ یوان یہ پیدا ہو گیا 3 مئی 1677 کو آپ یہ نوٹ بھی کر سکتے ہیں اور اس کی ڈیتھ ہو گئی اس کا انتقال ہو گیا 6 مئی 1933 کو 1677 سے لے کے 1933 تک یہ زندہ رہا اور یہ چینی آدمی ہے لی چنگ یوان بورن ان تھرڈ آن 3 مئی 1677 اینڈ ڈائڈ آن 6 مئی 1933
और इसकी उम्र बनती है तकरीबन 256 साल, 256 साल, ए लिविंग लेजेंड जी। डाइड इन ऑन 6 May 1933, पिछली सदी में, और 17वीं सदी के अवाखिर में पैदा होगा हो गया। 20वीं सदी में मर गया, 17वीं सदी में पैदा हो गया। अंदाज़ा कीजिए इस बेवफा दुनिया पर इतनी देर रहने में इसे शर्म भी नहीं आई। ये है पहला आदमी। दूसरी है फ्रांस की एक लेडी और उसका नाम है जीन कैलमेंट, जीन कैलमेंट फ्रांस की, और इसकी उम्र है 122 साल और 164 दिन, 122 साल और 164 दिन। इसका डेट ऑफ बर्थ और डेट ऑफ डेथ मुझे पता नहीं कहाँ रह गया। और तीसरा जो है, पहला चीन का, दूसरा फ्रांस का, और तीसरा है जापान का, जीरोमोन क्यूमिनर्स के आई केमोर्स, ये ईरानी जैसा नाम लगता है लेकिन है जापानी, और ये भी लेडी है। डेट ऑफ बर्थ है 19 अप्रैल 1897, 19वीं सदी के आखिर पर डेट ऑफ बर्थ। एंड डेट ऑफ डेथ है जेरोमोन, जे आई आर ओ ई, जेरो एम ओ एन मोन, जेरोमोन कीमर्स, जापान की लेडी, 19/4/1897 से लेके मर गई है 12 June 2013 को, पिछले ही दहाई में, 12/6/2013। तो इसकी उम्र है, बनती है 116 साल और 54 डेज। और जो चौथी लेडी है और वो जिंदा है, वो दूसरा नंबर ले रही है, अभी तक 118 साल की हो चुकी है वो, पता नहीं वो ही मत जाए पहले नंबर पर या दूसरे नंबर पर। वो है केन तानोका, ये भी जापान की, केन के यानी केन, तानोका टी ए एन ओ के, जापान की केन तानोका। इसकी डेट ऑफ बर्थ है 2 January 1903, 2 January यानी 2019/03। तो इसकी उम्र 118 साल, और चेहरे से लगती है कि अभी ये जिएगी कुछ वक्त, मरने के आसार अभी तक नहीं हैं। तो खुदा लंबी उम्र अता करे, तो अभी ये भी एक रिकॉर्ड पैदा करेगी। अच्छा जी, अब ये यहाँ एक सवाल, हमने इसका तज़किरा क्यों किया, क्योंकि आम तौर पे जो स्पैन है, लाइफ स्पैन, वो आज से पहले जो मिडिल एज थी वगैरह वगैरह, उसमें बहुत कम हुआ करती थी, क्योंकि कहत हुआ करते थे, फैमिन्स हुआ करते थे, बीमारियां हुआ करते थे, वबाएँ हुआ करती थी। तो लेकिन जब से ये मेडिकल फैसिलिटीज़ अच्छी खासी बन गई, ख़ासकर वैक्सीन्स वगैरह वगैरह, तो लोगों की उम्र बढ़ती गई, लेकिन ऐसा करने के बावजूद भी इतनी सारी उम्र करना, और वो भी एक पैदा हुआ है 1677 में, तो एक और 1897 में, ये तीसरी वाली 1903 में, तो इनका इतनी सारी ज़िंदगी गुजारना ये भी एक छोटा अजूबा नहीं है। तो हमें मालूम है कि जब तक न मौत आए, अजल आए, अजल मुकर्रर है, हमारे एतकाद से अजल मुकर्रर है, और ये कि अल्लाह ने ही इन्हें इतनी उम्र अता की है, मसलहत क्या है, मशीयत क्या है, वो अल्लाह बेहतर जानता है। मुमकिन है कभी हम समझ लें, जान लें, लेकिन फ़िलहाल तो अल्लाह ही बेहतर जानता है। तो नज़र में कोई ऐसी चीज़ नहीं आ रही है
जिसकी वजह से इनकी उम्रें इतनी लंबी हो चुकी हों, यानी मटेरियल बेसिस पे, मेडिकल बेसिस पे, मेडिसिनल बेसिस पे, बाकी लाइफस्टाइल की बेस पे, डाइट की बेस पे, बज़ाहिर उतनी ख़ास बेस नहीं मिलती है जिसको हम मटेरियल बेस बना सकें इनकी इतनी लंबी उम्र करने के लिए। तो एक लिहाज से ये भी हमारा एक इस्तेदलाल बनता है, जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे, ठीक है कि नहीं। तो लिहाजा ये थी एक, इसके आगे ये बाय द वे, वरना मुझे इसका तज़किरा नहीं करना था, ये बाय द वे आ गया। मैं कुछ लिखूंगा ये वंडर्स के नाम, आप अब कुछ का अगर मौका मिला उनका बताएंगे, बाकी आप ख़ुद इनको तलाश करें इधर उधर से किताबों वगैरह में से। कुछ चीज़ें मैं लिखता हूँ मुख्तसर, मैं तज़किरा करूँगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लिखा जा सके यहाँ, क्योंकि आज हमें इसे बहरहाल पूरा करना होगा। एक चीज़ है जो हम कहना चाहेंगे इसमें, और वो है ब्लू होल्स। ये 12वां है जो हमने कहा था, अगर वो जो ओल्डेस्ट लाइफ वाले लोग जो हैं, अगर उसे हम एक तसव्वुर करें, ब्लू होल्स में 5 होल्स ऐसे हैं, और एक है मैक्सिको में, एक है ओमान के गल्फ में, गल्फ ऑफ ओमान, और दूसरा भी है मैक्सिको में ही, और चौथा है आइसलैंड में। और ये इतने डीप हैं, इतने डीप होल्स हैं कि समझ ही नहीं आ रहा है ये बने क्यों हैं, इनका क्या मसला है। तो ये बहुत सारे होल्स, मिसाल के तौर पर पहला होल जो है इसको कहते हैं जो जैकॉब्स वेल, पहला ए जैकॉब्स वेल कहते हैं, जैकब ने हज़रत याकूब, जैकॉब्स वेल। और ये कितना डीप है, ये है 140 फीट डीप। और दूसरा है बीमा सिंक होल, बी ये कमी है, बीमा BIMMAH बीमा सिंक होल, और ये ओमान में है। पहला वाला था टेक्सास में, USA में टेक्सास, दूसरा वाला है ओमान में, OMAN, और इसकी डेप्थ जो है वह है 66 फीट। और तीसरा जो है, तीसरा मैक्सिको, इसको कहते हैं संता रोज़ा, जगह जहाँ ये है संता रोज़ा, और ये है 194 फीट डीप। और चौथा है, चौथा आइसलैंड में, और ये है 130 फीट डीप। और चौथा है, सॉरी, ये 130 फीट जो है ये भी बहरहाल अलग करते हैं। ये जो मैक्सिको वाला है ये 130 फीट डीप, आइसलैंड नहीं, ये मैक्सिको वाला, या इसी को बदलते हैं। आइसलैंड वाला जो है वो है सबसे बड़ा, वो है 206 फीट डीप आइसलैंड वाला। दूसरा है सिनोट, ई पांचवा, सिनोट CENOT, सिनोट है मैक्सिको में दूसरा मैक्सिको, और ये है 130 फीट डीप। तो इतनी डेप्थ के होल्स, कहीं समंदर में, कहीं ज़मीन में, कहीं कुछ, और इतने सारे, और इनमें जाना भी लोगों के लिए बहुत मुश्किल, तो ये क्यों और कैसे समझ नहीं आ रहा है, ये एक चीज़ है। दूसरी चीज़ है, हालांकि वो मैन मेड है, वो नेचर की बात नहीं है, 13वीं चीज़, और उसको कहते हैं गेट वे ऑफ हेल, गेट
गेट ऑफ हेल, गेट ऑफ हेल। और इस नाम पर वहां एक गांव है, उसी गांव पर ही इसका उसका नाम ही है दरवाजा, दरवाजा गांव का नाम है। और ये दरवाजा जो गांव है, छोटा सा गांव, तो इसमें सिर्फ 350 लोग रहते हैं, इसकी आबादी है सिर्फ 350 आदमी। और यह तुर्कमेनिस्तान में, तुर्कमेनिस्तान, तुर्कमेनिस्तान। इसकी स्टोरी क्या है? इसकी स्टोरी यह है, आपको मालूम है तुर्कमेनिस्तान, कजाकिस्तान, ताजिकिस्तान वगैरह वगैरह सोवियत रशिया में पहले हुआ करते थे, याद है ना आपको? रूस जो पहले सोवियत रूस कहा जाता था, बोल्शेविक रशिया या सोवियत रशिया, USSR जिसको नाम दिया करते थे, जो बाद में टूट गया। तो ये उसकी एक स्टेट थी, ये मुस्लिम स्टेट है ज़्यादातर, इसमें ज़्यादा मुसलमान रहते हैं। तो उस ज़माने में वो आ गए ड्रिलिंग करने के लिए, कौन? रशिया वाले ड्रिलिंग करने के लिए आ गए इस गांव के अंदर, ये जो गांव है दरवाज़ा। यहाँ जब ड्रिलिंग करने के लिए आए तो क्या हुआ कि ड्रिल जो है उसकी रिग जो नीचे होती है वो किसी चीज़ से टकरा गई और वहाँ से सुराख हो गया। और सुराख जब हो गया तो सुराख निकल होने की वजह से जो लिक्विड गैस है वो गैसी बन के, गैस बन के बाहर निकल गई। और जब बाहर निकल गई तो चूंकि पॉइजनस होती है ये गैस, मीथेन गैस होती है आमतौर पे, तो अब रूसियों ने क्या कहा, उन्हें कहा कि ये होल जो बन गया सुराख, इसको ज़रा बड़ा बनाएं, थोड़ा सा बड़ा बनाएं। लेकिन ऐसा करते करते उनकी रिगिंग मशीन जो है वो सारी की सारी उधर अंदर गई और वो फट गए, वो खुल गया वो दहाना। और दहाना कितना खुल गया? 230 फीट, 230 फीट बन गया। जब 230 फीट बन गया तो उन्होंने इसको एनलाइटन किया, एनलाइटन मतलब उसको उसमें आग लगा दी। आग क्या लगा दी कि उनको पता चला कि जल्दी जल्दी गैस ख़त्म हो जाएगा, जल जाएगा तो ख़त्म हो जाएगा और हम अपनी मशीन वापस निकालेंगे और ये कि लोगों के लिए भी परेशानी नहीं रहेगी। और ये कब का वाक़ा है? ये जिनाब अली वाक़ा है 1971 का, ये वाक़ा है 1971 का। आज कौन सी तारीख है? 21। कितने साल हो गए? कितने साल हो गए? अच्छा, ये 50 साल 230 फीट वाइड, 230 फीट छोटी बात नहीं है, बड़ा सा। और इसमें गैस इस अंदाज से चल रही, इस ज़बरदस्त शोलावर हो रही है कि इसको नाम ही बाद में दिया गया गेट ऑफ हेल। समझ रहे हैं कि नहीं? आपको मालूम है कुरान में भी है और हम कहते भी हैं कि खुदा के ख़जाने जो हैं वो ख़त्म होने वाले नहीं हैं। तो इस चीज़ का सबूत है कि गैसों वाला ख़जाना भी खुदा का इतना है कि ख़त्म होने वाला नहीं है। 50 साल से जल रहा है और 230 फीट वाइड, छोटा सा वो होता वेल, जैसे तेल के कुएं होते हैं ना, तो जंग लगती है तो उनको जलाते हैं, वो कुछ दिनों जलते रहते हैं और मसला ख़त्म हो जाता है। ये 50 साल से जल रहा है और ऐसा सख्त जल रहा है कि इसको नाम दिया कि जहन्नम का दरवाज़ा है और ये ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। तो कुदरत के ख़जानों का पता बताता है ये वाला, अगरचे नेचुरल वंडर नहीं है, ये कल्चरल वंडर बन गया, मैन मेड वंडर। और वंडर है कि अभी तक ये ख़त्म ही नहीं हुआ, खुदा बेहतर जानता है। हमारे ख्याल में ये ख़त्म नहीं होगा क्योंकि अल्लाह की आयत को तो साबित होना है, ठीक है कि नहीं? आगे चलते हैं, आगे चलते हैं 15वीं चीज़, और वो है टाइडल वेव्स। 14वीं चीज़ टाइडल वेव्स। आपको मालूम है कि टाइड्स समंदर में उठती रहती है, आपको मालूम है, कुछ तो ज्वारभाटा भी कहलाती हैं जो उस चांद की वजह से कभी उठती है और दिन में नीचे चले जाए, रात को उठती है। ये टाइडल वेव्स जो हैं, ये अंदाज़ा कीजिए कि एक टाइडल वेव है हांगजू चाइना में, जो कि
9 मीटर ऊंची वेव्स चलती रहती हैं और घंटों चलती रहती हैं। ये आमतौर पर दरियाओं के दहानों में अंदर चली जाती है इस तरह की वेव्स। तो वो वाली वेव जो है वो 30 फुट यानी 9 मीटर ऊंची वेव, और जो सर्फर्स होते हैं वो जो होते हैं ना जिस पर वो सवारी करते हैं वो सर्फर, वो इस पर भी सवारी करते हैं। लेकिन ये छोटी बात नहीं है 30 फुट वाली वेव्स उठना। और ये वाली वेव्स वो नहीं है चांद की वजह से, नहीं, जब चांद सूरज और ज़मीन की आपस में रिएक्शन की वजह से, आपस में इंटरेक्शन की वजह से इस तरह की वेव्स उठती हैं। ये पहली है। दूसरी है जो 50 फुट हाई, और वो है रिवर सेवर्न में। रिवर सेवर्न में कितनी? 50 फुट हाई। तो ये है बे ऑफ फंडी, बे ऑफ फंडी कनाडा में। तो ये वहाँ की वेव है। ये मुख्तलिफ वेव्स, इतनी सारी वेव्स चलें और पहाड़, ये नहीं कि एक वेव चलेगी, नहीं, एक के बाद एक, ठीक है कि नहीं, एक एक सिलसिला, लहरों का एक सिलसिला, इतनी ऊंची वेव्स चलें और लगता है कि कभी ये बिल्कुल सैलाब लाएं उस समंदर के आगे, उस दरिया के आगे जो आबादी है। तो ये है इनके बारे में। एक और चीज़ है जिसको हम बुलेट फॉल कहते हैं, 15 बुलेट फॉल, बुलेट फॉल्स, बुलेट फॉल्स हैं अंटार्कटिका में। अंटार्कटिका में एक जगह है, उसको नाम रखा गया है विक्टोरिया लैंड। ये अंग्रेज़ों ने एक ज़माने में पूरे दुनिया पर कब्ज़ा कर लिया था, तो अपने यहाँ के बादशाहों महारानियों के नाम पर ज़मीनों को नाम रखते थे विक्टोरिया लैंड। तो विक्टोरिया लैंड में ईस्ट अंटार्कटिका में, वहाँ एक आयरन ऑक्साइड की जैसी चीज़ निकलती है तो ग्लेशियर के नीचे से। तो आमतौर पर अंटार्कटिका खुश्क है, क्योंकि वो जहाँ वो ग्लेशियर्स हैं वो भी खुश्क हैं, ह्यूमिडिटी नहीं है। तो नीचे जो प्लेन है उसकी सतह, तो ग्लेशियर के नीचे से बहता है ये, और दूर से लगता है कि ये ब्लड है, और ब्लड का इसको ब्लड फॉल कहा जाता है। उतरता है ग्लेशियर के बीच से और नीचे से आगे बहुत दूर तक फैलता है। और तीसरी चीज़, अगली चीज़, सोलहवीं चीज़ है थॉर्स वेल, THORS थॉर्स वेल। थॉर्स वेल USA में ओरिगन है एक जगह, तो वहाँ है ये वेल, एक वेल। और ऐसा लगता है कि ये पूरा होल बना है जिसका कहाँ तक सिरा है मालूम नहीं, और ऐसा लगता है जैसे पूरा पैसिफिक, ये पैसिफिक तरफ से वेस्टर्न, वेस्ट की तरफ से, जो अमेरिका है USA उसके वेस्ट की तरफ से, जहाँ दूसरी तरफ जापान वगैरह है जिसको पैसिफिक ओशन कहते हैं, उस तरफ, उस साहिल में। तो वहाँ लगता है जैसा पूरा ओशन इसी में गिर के ख़त्म हो जाएगा, जैसे ड्रेन हो जाएगा, इसे उसको कभी ड्रेन पाइप ऑफ पैसिफिक भी कहते हैं। अगली चीज़ है केव ऑफ क्रिस्टल्स, केव ऑफ क्रिस्टल्स 17वीं चीज़, केव ऑफ क्रिस्टल्स। केव ऑफ क्रिस्टल्स भी मैक्सिको में है। ये केव ऑफ क्रिस्टल्स क्या है? ये एक ज़मीन के अंदर पहाड़ के नीचे किसी वजह से जिप्सम जो है, जिप्सम होता है ना, जिप्सम, जिप्सम का कोई ऐसी बात हो गई कि वो क्रिस्टल्स में बदल गया। जैसे आप शुगर जो होता है, शुगर को जब गर्म करते हैं तो उसके भी क्रिस्टल्स बनते हैं, हेक्सागनल। सॉल्ट के क्रिस्टल जब बनते हैं तो क्यूबॉइड बनते हैं। मुख्तलिफ चीज़ों के मुख्तलिफ शक्ल के क्रिस्टल बनते हैं, एक ही शक्ल के नहीं बनते हैं। तो ये भी एक वंडर है क्रिस्टल्स वाला। तो ये वाला जो है ये 290 मीटर नीचे ये केव है। कितने? 290 मीटर्स डीप। और इसके अंदर जाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि अंदर ही बहुत हॉट है। और इसमें सबसे बड़ा जो क्रिस्टल देखा गया है, लार्जेस्ट क्रिस्टल, वो 12 मीटर लॉन्ग है, 12 मीटर्स
लॉन्ग और वाइड कितना है? 4 मीटर, 4 नहीं बल्कि 8 मीटर, 4 है इसका रेडियस, 8 मीटर, 8 मीटर वाइड। और वेट किसका कितना इतना है? इसका वेट है 55 टन, 55 टन, 55 टन वेट का, 12 मीटर लंबा और 8 मीटर इसका जो डाया है, इतना बड़ा इसका सबसे बड़ा क्रिस्टल है। ऐसे ही क्रिस्टल उससे कम कम बाकी। अब इन क्रिस्टल्स में कोई इसके के अंदर चला जाए मुश्किल है, इजाज़त नहीं देते हैं क्योंकि वहाँ खतरा है, क्योंकि अंदर बहुत गर्म होता है और गर्म होने के बावजूद भी जो इंसान का लंग्स है ना, इंसान के लंग्स में जो ब्रेथ है वो कंडेंस हो सकता है, यानी आपका ब्रेथ खत्म हो जाएगा, मरने का खतरा होता है, इसलिए वो अंदर इजाज़त नहीं देते। तो दिस वॉज डिस्कवर्ड इन अप्रैल 2000, अब तक किसी को पता नहीं था, अप्रैल 2000 ये डिस्कवर हो गया था, द केव ऑफ क्रिस्टल्स इन मैक्सिको, इन मैक्सिको। तो और भी है लेकिन मुझे लगता है कि इतने काफ़ी हैं, लेकिन आप नाम लिखें खाली, ग्रैंड प्रिज्मेटिक स्प्रिंग, ग्रैंड प्रिज्मेटिक स्प्रिंग, ये एक चीज़ है, 17-18 प्रिज्मेटिक स्प्रिंग, प्रिज्मेटिक, बहुत दिलचस्प है ये, अगर आप खुद तलाश करेंगे। 19वां है रिचर्ट स्ट्रक्चर, रिशात, रिशात है ये, RICH को SH पढ़ा जाता है, रिशात, रिशात स्ट्रक्चर। और ये अफ्रीका में है, ये बिल्कुल आँख जैसा लगता है, आँख, इंसान की आँख जैसा लगता है, सहारा में है ये, इसको कहते हैं कलबुर रिशात, कलबुर रिशात। और 20वां है, इसको कहते हैं पामुक काली, पामुक काली, पामुक डबल के एल आई, पामुक काली थर्मल पूल्स, पामुक काली थर्मल पूल्स टर्की में, थर्मल पूल्स टर्की के अंदर। ये जो प्रिज्मेटिक स्प्रिंग है ना यहाँ, इसमें आप थोड़ा नोट करें, और वो ये है कि ये इस तरह के स्प्रिंग्स जो है वो बॉइलिंग हॉट वाटर स्प्रिंग्स है, जो इसका जो ये प्रिज्मेटिक स्प्रिंग है तो एक ही नहीं, बहुत सारे हैं, येलोस्टोन नेशनल पार्क USA में है, जिसको सबसे बड़ा लार्जेस्ट हॉट स्प्रिंग कहा जाता है, स्प्रिंग ने चश्मा, इसका टेम्परेचर है 160 डिग्री सेंटीग्रेड, 160 डिग्री सेंटीग्रेड गर्म पानी के चश्मे, ये एक है। दूसरा है बॉइलिंग लेक इन डोमिनिका, दूसरा इसी में से, इसमें प्रिज्मेटिक स्प्रिंग में, ये स्प्रिंग्स का यहाँ लिख सकते हैं स्प्रिंग्स। दूसरे का टेम्परेचर है 82 to 92 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है कि नहीं। और एक न्यूजीलैंड में है, उसको बॉइलिंग लेक ऑफ न्यूजीलैंड कहते हैं, और उसकी डेप्थ है 49 मीटर्स, 49 मीटर्स डेप्थ है उस स्प्रिंग की, और वो डिस्चार्ज देता है पर मिनट 2100 लीटर पानी, 2100 लीटर पानी। ये सब के सब खुदा के ख़जाने, और ये ख़त्म होने वाले कभी नहीं हैं। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह का शुक्र है कि ये मौजू हमने फ़िलहाल तमाम कर लिया।